यार चलो आज जल्दी से शक्कर की कैंडी बनाकर बेच दूंगा अच्छे दामों में। चलो इसको फूक देता हूँ। चलो तब तक कुछ खा लेता हूँ। यार अंकल, आप मुझे जल्दी से एक रस्सी दे दो, लाती हूँ, रुक जाओ। चलो जब तक ये कहे तब तक मैं ये चोरी छुपे खा लेती हूँ। ये तो यार बड़ा टेस्टी। यार अंकल आगे जल्दी से बैग में रख देती हूँ। यार अंकल ये रस्सी ले ली। चलो चिकन स्टिक दे दो। आगे जानने के लिए वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब।